आप लोग उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों आज हम 12 इंच बॉक्स और डबल 10 इंच के बॉक्स से टेस्टिंग करने वाले हैं, कंपैरिजन करने वाले किसकी आवाज तेज है, तो यही देखने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, आज धमाकेदार टेस्टिंग होने वाली है और वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। तो चलिए आप लोगों को साउंड दिखाते हैं। सो दोस्तों ये रहा हमारे दोनों 10 इंच। ये देखिए दोस्तों, आप लोगों को इसकी वीडियो काफी सारी हमारे चैनल पर पड़ी है, देख लेना दोस्तों। और दोस्तों ये देखिए 12 इंच का बॉक्स है, पूरा 36 इंच की लंबाई है दोस्तों। 18 mm का बोर्ड से बनी हुई है। ठीक है दोस्तों, काफी मस्त बजती है, बेस काफी बढ़िया आता है। ये रहा दोस्तों 12 इंच 250 वाट और दोस्तों ये रहा 10 इंच डबल ट्यूटर के साथ है। तो इन दोनों में कंपैरिजन करने वाले हैं कि आवाज किसकी सबसे ज्यादा तेज आ रही है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आप लोगों को साउंड दिखाते हैं और हेडफोन जरूर लगा लेना आप लोग। तो दोस्तों ये वाले साउंड चालू है। ठीक है, डबल 10 इंच बज रहे हैं, यही है, वो नहीं बज रहा। ठीक है, पहले इसकी टेस्टिंग दिखाएंगे आप लोगों को, ये वाले की आवाज तेज करते हैं। ठीक है, हेडफोन जरूर लगा लेना।
इंच और 12 इंच की टेस्टिंग होने जा रही है। ये देखिए दोस्तों ये वाले बॉक्स को, ठीक है, 12 इंच बॉक्स जो है इसकी टेस्टिंग करने जा रहे हैं। हेडफोन जरूर लगा लेना। और ये वाले दोनों बंद हो गए, ठीक है दोस्तों, ये इसकी तार हटा दी है, इसकी अब टेस्टिंग करने जा रहे हैं। आवाज़ बढ़ाते हैं, ठीक है दोस्तों। Burning the bridge that keeps us. I'm finally facing it all. Fearless. तो दोस्तों हमारे दोनों साउंड की कंपैरिजन आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। और टेस्टिंग धमाकेदार टेस्टिंग आप लोगों को कैसी लगी ये भी कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। हमारे साउंड 12 इंच का ज्यादा अच्छा बज रहा था या दोनों 10 इंच बज रहे थे, कमेंट में बताना दोस्तों, ठीक है। और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। आप लोग लाइक नहीं करते हो ना चैनल सब्सक्राइब करते हो दोस्तों, तो सब्सक्राइब कर दिया करो। आप लोग वीडियो देखे बिना चले जाते हो, ठीक है दोस्तों। वीडियो भी लास्ट तक जरूर देखा करो। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।